भारतीय जनता पार्टी के सुंदरगढ़ सांसद जुएल ओराम ने रूरकेला वासियों की आवाज लोकसभा भवन में उठाई। उड्डयन व इस्पात मंत्री ज्योतिराज सिंधिया से भी मिले। रूरकेला वासियों को नहीं मिल रही विमान की सही सुविधा, इसके लिए सांसद जुएल ओराम ने आवाज उठाई। 100 एयरपोर्ट सिलेक्ट हुआ था, उसमें राउरकेला का एयरपोर्ट 5 नंबर में था। राउरकेला एक इतना स्ट्रेटेजिक पॉइंट में है जिसमें से आपका ये जो हादसा हुआ उत्तरकाशी में, उसमें से हरकुलस प्लेन ने राउरकेला स्टील प्लांट का पाइप को एयरलिफ्ट करके लोगों को बचाया गया। उसी राउरकेला स्टील प्लांट में से कोरोना के समय में आपका ऑक्सीजन भी एयरलिफ्ट हुआ था। इतना स्ट्रेटेजिक और बढ़िया एयरपोर्ट होते हुए उस एयरपोर्ट का डेवलप क्यों नहीं हो रहा है? उड़ान स्कीप में दो इट इन दी सीरियली 5 नंबर में था। माननीय मंत्री दोनों का मंत्री है, राउरकेला स्टील प्लांट का भी मंत्री है, जमीन उनका है और सिविल एविएशन का है। ये इसको क्यों नहीं हो रहा है, इसके बारे में मंत्री बताएं। सर, रूरकेला के लिए हमने ये प्रश्न के साथ ताल्लुकात नहीं रखता क्योंकि टिकट प्राइसिंग पर प्रश्न है, पर रूरकेला के लिए हमने प्राथमिकता दी है और मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं माननीय सदस्य को, जरूर आके मुझे मिलें। इस पर हम जो विकास और प्रगति की हमारी नीति है, इस पर हम लोग जरूर विश्लेषण करेंगे।